So this is so everybody can see my screen now, which is the software screen, right? Okay, so here these I1, so I don't have to show you what are these things. I have picked I1, I2, I3. Let me check this. I1, I2, I3 both are here. It is permanent kind, right? So I have picked all the three sensors as, I mean, contact type as permanent NO type. So when I switch on this, and then I have connected one timer here and one output here, which is nothing but used for flashing. Now when I switch on this, you see nothing is happening. Why? Because I1, I2, I3 all are NO contacts, and presently all are closed. Now I do so this is the way which I have explained. Now let me go with the timer. Earlier I explained you the on delay timer. Today for few examples we are going to use, but presently I am talking to you about the flash timer, single and multiple flashes. So you have taken timer, how the timer is taken I have already explained. So double click it. So double clicking it, what is coming here is TTRT, because I have double clicked output, so these are on. This is the things coming. I have picked a single flash. So this is the single pulse, and this is multiple pulses. Multiple pulses, that means within a particular time. So that is to a viewer, it looks as a flashing, right? So, and here 2 seconds time only I have taken, so that you can actually feel this. Right, so this has been taken. So TT, TT1, TT2, whatever it is, and instead of on delay or off delay, I am taking single pulse. Let's see what happens after this timer. Let us 2 seconds is over. Q1, which is the contactor Q, will be on. But since it is a flash, which is only once, and therefore even if this one of the smoke sensor is on, that is high. Timer is high because it is not resetted, but Q goes low because it only gives me single pulse. After that, timer will be, let's see. Okay, so any of I1, I2, I3 can switch it on. Let's do I2. Since it is permanent NO, so I don't have to keep this here. Now from I2, the current passes, goes to TT1. After TT1 times, let me do this so that TT2. Double click it, bring the timer window. So here you can see it's a pulse, single pulse. Let's switch it on. And then you can check the timing starts as soon as I press I1. So timing starts. What is the type of, yeah. So 2 seconds, it becomes, okay, I'll increase the number because 2 seconds is such a small time. Even I am unable to notice. Let me take it 5 seconds. Okay, right. Okay, now it will be visible. Okay, so Q1 is on, right? And since it is a single pulse, 5 seconds, Q1 will be on and then it goes off. Let's see again. See? So till 5 seconds it will remain and then it goes off. So it's a single pulse, single output. After that, time becomes zero. So there is nothing there. Right? Okay. So these 5 seconds. After that, after 5 seconds, it becomes zero and then it is gone. So there is no other flash. So even if you switch on all the time eyes, nothing happening. Q will not come on because it is a output of a single pulse only, because timer is only single pulse. So after single pulse, the timer automatically gets resetted. You don't have to use RT, right? Which is not happening in case of the other on delay or off delay, right? So here particularly, timer gets resetted after single pulse. Now let's do multiple pulses. You will find different. Since multiple pulses, I want to show so I made it 3 seconds because so that you can see the flash, right? So keep it on and then I will see the timer. So 3 seconds actual value, set point is 3 and now the timer starts. Oh, I didn't change it to
from here, see, timer TT1. Now it's a single pulse we have seen. Now we'll see multiple. So I'll click this. So this is flashing, accept. So now I'll see flashing. So now this symbol is changed. It is multi, 1 second age, so multiple pulses. And you can, set point is 3, actual value, because it will be going 3 second, 3 second again and again. Now I'll switch on any of these smoke sensor. See, now the counting starts. Triggering has happened. Out will be after 3 seconds. 3 seconds it will be on. Then again it will put off. Again 3 seconds it will count. Again this T1 will be on. Light will be there. This whole line will be triggered. Okay. So now you see this. You concentrate here. You see 3 seconds flash. After every 3 seconds you are getting it on, off, on, off. And here also you notice after 3, it will be counting to 3. It is out. This will be on, it will be 0, it will be 0, and so on. Please do it in your software. It takes few minutes time and do it, the selection of the multiple pulses, so that you can also see this. You may connect a single input instead of smoke sensor. The single input also will be able to. So this is clear to everybody, the multiple timer. Now here is the point to be mentioned. I have created flash timer, but that flash timer actually is not flash timer. It was a multiple pulses, and multiple pulses characteristic is, if it is a 3 second time I have picked, so 3 second it will be on, next 3 second it will be off, next 3 second it will be on. Sometimes what happens when we want to create actually flashing for the alarm raising, customer might require that it should be flashing 3 seconds and then put off for 1 second. Next flashing 3 seconds and put off for 1 second. That is not possible with the multiple pulses timer, because multiple pulses timer gives me what? 3 seconds in, 3 seconds on, 3 seconds off, 3 seconds in, and so on. And if you want off time and on time of a flash timer to be different, this feature cannot be used. In that case, using two different timers, we make a logical flash timer, right? So please note down one assignment here, which you will be doing, and then next time and whenever we will be having this kind of lab class, I will be clearing that down, and hopefully you will be able to do that. So please note down, create logic, ladder logic diagram for, make a ladder logic diagram for creating a flash timer, which will be 3 seconds on, 2 seconds off, and repeat itself. It's a flash timer. It will be repeating itself. 3, 2, 3, 2, 3, 2, it will be repeating. Okay. 3 seconds on, 2 seconds off. Clear to everybody? Single pulse and multiple pulses? Hello? Unmute yourself and then answer so that I can go ahead. Ma'am, we will try and then. You are trying in your desktop? Okay. Yeah. Okay, try it.
Ma'am, are you there? We are not getting your. Yeah. Yeah. It is done. Participants? They want to try to this multiple pulses. Okay, okay. So fine. They are taking time, few seconds time. Oh, okay, ma'am. Okay. Yeah. So I've given them time. Because, you know, this actually builds up confidence. Otherwise, if confidence will not be there, they will not be even touching the software. And we want them to learn, so. I'm just checking whether all setup is. Yeah. It's totally muted. Yeah. And that itself indicates, Rohit, that they are actually trying very hard to learn. Yeah. Everybody is so silent and doing the thing. So. Fine. That's the thing we want to from the faculty. Yeah. So actually this, all these things which I have explained, maybe you note down and then you can try later also once the software is with you. This might be taking time actually. Okay. Hello? Okay, ma'am. So presently you have to try only the pulse, multiple pulse and single pulse, not the flash timer, which is on for different time and off for different time. That you will be learning when you will learn on delay, off delay, both. Because pulse will not help us, right, in developing that. Because pulse is equal time on and off. So, but presently I have not taught you off delay, so presently don't try that. Okay? Unless you have already done with a number of programs of on delay, I will not go venture into off delay because then it brings confusion. It's our experience with the students also. If both the things are taught simultaneously, there will be confusion created. So just try with developing programs with only on delay. So the controlling will be, logic control will be, after this time, the contactor will be on. Shall I go further? Yes, ma'am. So now, any specific program which you want me to show? Otherwise, I'll be going to the next one. This I don't know. Okay, so we'll go to this. I'll switch off. And stop sharing. Share screen. Okay. Uh-huh. 1 minute. Huh? Did I come out? Return to meeting. You are in. This is screen sharing has been stopped. No, screen sharing. I'm changing the screen actually. Okay, fine. Now you can see my new screen, which is the third. Okay, you can see my screen now. Right. So first I'll discuss the problem and then we'll go back to the same screen of the software. Okay. Going in. Hello? So everybody is able to see my screen? Okay. Yes, this is practice session screen with software where we are taking this assignment, lab, simple logic development of industrial system requirement on ladder diagram. Let's go to that.
Yesterday I showed you towards the end a washing pit problem when a car arrives in a washing pit and what they how we have made the program. And then later on I also explained that this program is just sufficient, but there are no safety precautions taken, which you will be learning now. Okay, so I'm reading this. A car has arrived at the washing pit. That means it will be entering from the gate. Some gate will be there. Provide a preset time for positioning. So car will arrive at the gate. From gate to the washing pit, there will be a time required, and that time will be provided. So once this car arrival input is on, there will be a time provided for the car to come from that to washing pit. Then the washing motor will start. Allow again a preset time which you normally require for washing the motor, car. That time will be provided here. So naturally this time will be far less than this time. In case washing could not be completed, and that might happen, in the set time, then raise the sensor signal. So we are providing this car arrival sensor. At the same time, we are providing another sensor signal, maybe a push button, which will be used by an operator or the driver. If the car is not washed properly, it will be taking extra time. So when this push button is pressed, beyond preset time, he gets time. And after that time is over, then the signal becomes off. Let's see the program. So this was the program yesterday shown. I1 is the car arrival at the gate. Once it is arrived, presently we are considering that this car at the gate, even if it goes to the washing pit, sensor still can see it. Okay, so I1 is switching on the timer. This timer is the on delay timer. Preset time is on delay time. So timer is triggered as soon as car comes. This timer will be on. That is high only after this preset time, let's say 10 second time it is taking. So after 10 second, this will be high. This goes here. Then it will be starting the motor SQ1. This motor will be running till, because SQ1 is starting with this, but now it is no more function of T1 because it is set time, output. Now motor, to switch off the motor, you require some other logic. We'll come to that. Now because motor has to be on for the preset time of T2, let's say this is 20 minutes. So after 20 minutes, this will be high. This I2 is already negated and therefore it is closed. So this whole power is gone here. And therefore after 20 minutes time, the motor will switch off, right? Now when to use this switch, because it is negated switch we have used, right? So here is the learning, when to use NO type, when to use NC type. Now in general, let's say 80% of the time when the car comes for washing, it takes normally T2 time, 20 minutes. एक हाथ बार कोई बहुत ज्यादा कीचड़ वगैरह लेके आई है कार, तो उसको ज्यादा समय लग रहा है. तो उस केस में ऑपरेटर या ड्राइवर क्या करेगा, इसको प्रेस कर देगा. जैसे वो देखेगा 20 मिनट्स हो गए हैं लेकिन कार का काम नहीं हुआ है, ही विल बी प्रेसिंग इमीडिएटली दिस. नाउ प्रेसिंग दिस क्या होगा, दिस गेट्स ओपन, क्योंकि ये अभी इनएक्टिव है, क्लोज्ड है. जैसे प्रेस करेंगे ये एक्टिव हो जाएगा, ओपन हो जाएगा. ये ओपन होते साथ यहाँ पावर सप्लाई नहीं होगी, यहाँ पावर नहीं जाएगी. T2 टाइम 20 मिनट्स हो गया है, लेकिन ये ओपन हो जाने के कारण यहाँ पर पावर नहीं गई, इसलिए मोटर चलती रहेगी. ये कितने देर चलाना है मोटर, लेट से वो 5 मिनट और लेगा. 5 मिनट बाद देखता है, हाँ यस वॉशिंग हो गई, फिर वो इसको फिर से प्रेस कर देगा. जैसे ही वो इसको प्रेस करेगा, 20 मिनट्स टाइम हो चुका है, देन मोटर विल बी स्विच्ड ऑफ. ठीक है, यहां तक हम जब देखते हैं कि हमने काफी कुछ प्रिकॉशन लेके इसको बना दिया है, अब हम ये देखेंगे कि इसमें क्या और प्रिकॉशंस लेने की जरूरत है. हियर वी आर प्रिज्यूमिंग दैट, जैसे मैंने यहाँ बताया, दैट कार रिमेन्स इन फ्रंट ऑफ द सेंसर्स, क्योंकि T1 को ऑन रखने के लिए जब तक मोटर ना चल जाए, क्योंकि T1 चल रहा है I1 से और T2 चल रहा है T1 से. यदि मैं I1 को ऑफ कर दूंगी तो T1 ऑफ हो जाएगा. T1 ऑफ हो जाएगा तो मोटर तो चलती रहेगी, लेकिन प्रीसेट टाइम ऑफ हो जाएगा. प्रीसेट टाइम यदि 0 है तो ये कभी भी चालू नहीं होगा, तो मोटर कंटिन्यूअसली चलती रहेगी और वहां कोई नहीं, ऑटोमेटिक है. सो ऑटोमेटिक एरिया में इस टाइप के प्रोग्राम नहीं बनाए जाते, राइट? सो दिस इज ओके, एवरीबॉडी अंडरस्टूड?
कि I1 से T1 चला है, I1 जैसे ही ऑफ होगा T1 ऑफ हो जाएगा, क्योंकि कार वहां से मूव कर रही है, तो I1 जो है सेंसर के सामने, कार थी तब तक I1 हाई था, सेंसर के सामने से कार हटी वॉशिंग पिट में आने के लिए, तो I1 लो हो गया, तो यदि हो गया तो T1 लो हो जाएगा। T1 से ही मैंने चालू किया था SQ1, तो SQ1 तो चलता रहेगा, TT2 नहीं चलेगा, क्यों, वो ऑन डिले जो 1 to 0 है वो इमिडिएटली होता है, राइट। तो ये भी बंद हो जाएगा, जब ये बंद हो जाएगा तो ये हमेशा जीरो रहेगा, यदि ये जीरो, जब तक ये 20 नहीं होता पावर यहाँ जाएगी नहीं, तो मोटर कभी भी ऑफ नहीं होगी। दिस इज अंडरस्टूड, ओके आई विल गो फर्दर। अब यहाँ फर्दर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, सिंस स्टॉपिंग ऑफ वॉशिंग मोटर इज कंडीशनल, सेट एंड रीसेट स्विच इज यूज। कंडीशनल क्यों है, क्योंकि मुझे T2 टाइम के बाद उसको ऑफ नहीं करना है, मैं चाहती हूँ कि T2 टाइम के बाद मुझे और टाइम मिले, तो मैंने SQ और RQ यूज किया, तो यहाँ पर मेरा SQ RQ यूज करना एप्ट है। इन केस वॉशिंग कुड नॉट बी कम्प्लीटेड इन द गिवन टाइम, मैंने एक और नेगेटेड सिग्नल I2 यूज किया, जिससे मुझे एक्स्ट्रा टाइम का मौका मिल गया। टाइमर शुड नॉट बी ट्रिगर्ड ऑन इनपुट सिग्नल डायरेक्टली, अभी मेरा क्या हो रहा है, टाइमर इज डायरेक्टली गवर्न बाई I1, मैं यहाँ पर रेड में क्या कह रही हूँ, टाइमर शुड नॉट बी ट्रिगर्ड ऑन इनपुट सिग्नल डायरेक्टली, दैट इज कॉल्ड बैड प्रोग्रामिंग टिल वी आर श्योर दैट द इनपुट सिग्नल विल रिमेन। यहाँ पर तो कार का गेट, सॉरी वॉशिंग पिट का गेट और वॉशिंग पिट दोनों अलग अलग एरिया में हो सकते हैं, तो I1 कैन गो लो। सो यहाँ पर हमारा यूज होता है मार्कर का, सो इफ कार हैज कम थ्रू द गेट मार्कर फ्लैग ऑन हो जाएगा, सिग्नल यदि लो हो भी गया तो मार्कर विल रिमेन on and we have to take precaution that marker should remain on. So yahan par hum ye dekhte hain I1 hai, I1 se is particular program ke hum number of types se ladder bana sakte hain, ye main ek dikha rahi hu, ek aur aage dikhayenge. So this is I1, now this I1 is the car arrival. Once car arrives, instead of TT1 maine yahan par SM1 kar diya. SM1 क्यों किया, क्योंकि यदि मैं M1 करूंगी तो I1 बंद होने से कॉन्टेक्टर M1 बंद हो जाएगा, तो मुझे सेट करना पड़ेगा, तो जब तक रीसेट स्विच नहीं आता मेरा चलता रहेगा M1। सो I1 से मैंने M1 ना करके सेट M1 यूज किया है, फिर M1 को यहाँ कॉन्टेक्ट में यूज कर लिया, T1 चला दिया, तो जब तक मार्कर इज नॉट रिसेटेड दिस लाइन विल बी keeping the timer on, and since this timer is keeping this timer on, so now I don't have to worry. So motor to pehle bhi chal rahi thi, I2 T2 or this. So what is the difference here I made, I have not, jo maine red se dikhaya hai, I have taken care of this, ye to hum pehle se take care kar chuke hain, now I have taken care of this part also. To yahan ek marker laga diya aur us marker ko contact mein use karke T1 laga diya. Ab yadi car signal sensor ke samne se hat bhi gayi to mera program chalta rahega और बाकी का प्रोग्राम पूरा वैसे ही है। नाउ एज आई सेड कि जब ये कार अराइवल है तो एक कार तो बाहर चली गई, अब दूसरी कार आई, यदि मैं RM1 नहीं करूंगी तो दूसरी कार आएगी तब भी SM1 है, तो कार आई कि नहीं मुझे कैसे पता चलेगा, मोटर भी नहीं चालू होगी, इसलिए उसको मैं RM1 करूंगी। RM1 करने के लिए मैंने क्या ये लाइन यूज कर ली, ये RM1 तभी करना है जब M1 का फंक्शन खत्म हो जाए। व्हाट इज M1 फंक्शन, M1 इज यूज टू स्टार्ट T1 and T1 is used to start T2. तो यदि M1 को मैं यहाँ खत्म कर दूंगी तो T1 खत्म हो जाएगा, और T1 खत्म हो जाएगा तो T2 भी खत्म हो जाएगा, तो मैं इन लाइनों में, और T2 की इंपॉर्टेंस कहाँ तक है, यहाँ तक है, तो मुझे इसके बाद ही जब ये मैं बंद कर दूं तभी मुझे RM1 करना है, क्योंकि इसके बाद T2 भी खत्म हो गया तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। सो देयरफॉर बेस्ड ऑन दिस लॉजिक, एज सून एज पावर गोस, excuse me, so as soon as power goes beyond T2, mera T2 ka kaam, kyunki T2 ye wali line ka kaam kya hai, to stop the motor, as soon as the power goes beyond this motor will be stopped, uske baad T2 yadi 20 minute se zero ho gaya mujhe koi matlab nahi hai, to I am doing parallelly RM1. So this is the right place for RM1. If I use this RM1 parallelly here, it will be wrong. क्योंकि जैसे मैं RM1 करूंगी, M1 बंद हो जाएगा, तो ये खत्म, T1 खत्म, T2 खत्म, कुछ भी नहीं होगा, right? This is understood? थोड़ा सा? I know अब हम प्रोग्राम में डिटेल में जा रहे हैं, तो जल्दी से पूरा समझ में नहीं आएगा. You have to go through it once more. But थोड़ा समझ में आया? Yes ma'am.
लेट्स गो फर्दर. इसको आप लोग ड्वेल करिएगा. व्हाट हैपेंस इफ मार्कर इज नॉट रीसेट. अभी मैंने एक्सप्लेन किया ना, यदि मार्कर को रीसेट नहीं करेंगे तो क्या होगा, RM1 नहीं हुआ मतलब ये SM1 हमेशा हाई रहेगा. यदि ये हाई रहेगा तो जैसे मैंने RQ1 किया, मोटर को ऑफ किया, ऑफ करने के कारण क्या हुआ, यहाँ से M1 हाई है तो ये टाइमर फिर चालू कर देगा, फिर 20 मिनट्स तो ये कुछ सेकंड के बाद मोटर चालू हो जाएगी जबकि कार नहीं आई है. तो कार है या नहीं है, इट डजंट मैटर, मोटर कीप्स ऑन पुटिंग ऑन एंड ऑफ, जो हम नहीं चाहते. कार आने के बाद ही मोटर चालू होनी चाहिए, तो इसलिए रीसेट होना जरूरी है. एक चीज. दूसरा, व्हाट हैपेंस इफ इंस्टेड ऑफ ऑन डिले टाइमर वी यूज ऑफ डिले. गलती से हमने ऑन डिले की जगह ऑफ डिले पिक कर लिया, तो आप प्रोग्राम जब बनाएंगे तो ऑन को ऑफ में चेंज करिए, फिर देखेंगे कि उसका क्या मीनिंग निकलता है. ठीक है, क्योंकि अभी हमने ऑफ डिले नहीं लिया है. ओके, सो दीज आर द पॉइंट्स टू बी टू ड्वेल. नाउ गो फर्दर. ये थर्ड, ये लैब प्रैक्टिस मैंने बनाई थी. This lab practice 3 I have made, but now I have already explained this. Then I decided कि इसको मैं पहले explain करूँ. Yes sir. उसके बाद आप लोग try करिए. इनको आपने अभी try किया 2 घंटे में. NONC make break. Try किया किसी ने? NONC कर लिया मैं. जी, make break मतलब वही है. Make का और break का मतलब ये हुआ कि NO, जो NO है उसमें अपना एक मोमेंट्री होता है और एक परमानेंट होता है. ऐसे अपने पास 4 टाइप्स अवेलेबल है. NO में 2 टाइप्स, NC में 2 टाइप्स, है ना. चारों को आपको चेंज करके देखना है कि क्या, जिससे कि आपको समझ में आएगा कि हमें किसी पर्टिकुलर प्रोग्राम में किसका यूज करना है, किस तरह से. ओके, नाउ वी कम टू दिस अनदर इम्पॉर्टेंट टॉपिक. ट्राई सिंपल लैचिंग सर्किट विथ 1 start एंड 1 stop स्विच. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. अब ये मैं अभी आप लोगों को इसके इनपुट डिवाइसेस के बारे में तो बता नहीं पा रही हूँ, तीन ही लेक्चर थे. मैं बाद में उसको बताऊंगी, लेकिन अभी आपको थोड़ा सा लैचिंग सर्किट के बारे में प्रैक्टिकली डायरेक्ट बता दे रही हूँ, बाद में हम थ्योरी में देखेंगे. ठीक है, सो वॉट इज लैचिंग सर्किट. सो वेलकम टू दिस. दिस इज कॉल्ड लैचिंग सर्किट. एक तो मैंने लैचिंग सर्किट आपको बताया कैसे, जब आप S और R यूज करते हो, सेटिंग और रिसेटिंग यूज करते हो, वो एक प्रकार से लैचिंग होता है. लेकिन हर जगह पे हम सेटिंग रिसेटिंग यूज नहीं करते हैं. रीजन यही है कि जहां भी हम सेट करते हैं तो रीसेटिंग के लिए हमको एक और लॉजिक की जरूरत पड़ती है, पीछे नीचे डाउन द लाइन, राइट. तो हम क्या करते हैं, सेटिंग रिसेटिंग ना यूज करके हम कॉन्टेक्टर फंक्शन यूज करेंगे, कॉइल फंक्शन, और उसको लैच कर देंगे, खुद से लैच कर देंगे. तो जब तक वो फंक्शन ट्रू होगा तब तक उसी से लैच है, तो वो चलता रहता है. दैट इज कॉल्ड सेल्फ लैचिंग. प्रेजेंटली वी आर गोइंग टू लर्न दैट विद थ्रू वन इन वन टू इनपुट्स, 1 start एंड 1 stop बटन. मेनी इंडस्ट्रियल सिस्टम्स विल बी इनकॉर्पोरेटेड विद दिस. तो जो अपन ग्रीन और रेड बल्ब देखते हैं ना इंडस्ट्री में, ग्रीन बल्ब होता है स्टार्ट, चल से हम चालू करते हैं ग्रीन बल्ब चल जाता है या परमानेंट चला होता है. और रेड बल्ब तभी जलता है जब मैं I2 निगेट को प्रेस करती हूँ. तो एक स्टार्ट स्विच से ग्रीन, एक स्टॉप स्विच से रेड. ये आपको लगभग सब इंडस्ट्रियल इंस्टॉलेशन में हर हैवी मशीन पे मिलेगा. इसको कैसे बनाते हैं, लेट्स सी दैट. जो स्टार्ट स्विच होता है वो जब मैं स्टार्ट करना चाहूँ तभी होना चाहिए. इसका मतलब है इट कैन नेवर बी NC, इट हैज टू बी NO. जबकि स्टॉप स्विच का मतलब क्या है कि इमरजेंसी यूज. इसका मतलब है बाकी समय स्टॉप स्विच फंक्शन होने से स्टॉप नहीं करेगा. जब मुझे चाहिए इमरजेंसी सिचुएशन मैं स्टॉप को ओपन कर दूंगी. और इसलिए स्टार्ट स्विच होता है NO. देख रहे हैं आप, ये NO का सिंबल है. ये 2 पॉइंट हैं जो कि पावर कनेक्ट करते हैं, लेकिन ये अलग जगह. जब मैं इसको प्रेस करूंगी तभी ये ऑन होगा, अभी ये ओपन है. सो दिस इज कॉल्ड NO. स्टार्ट स्विच के लिए हमेशा NO यूज किया जाता है मैक्सिमम टाइम. दूसरा है स्टॉप स्विच. ये देख रहे हैं आप, ये NC का सिंबल है. प्रेजेंटली इट इज क्लोज. जब मैं यहाँ से प्रेस करूंगी हाथ से तो ये ओपन हो जाएगा. सो स्टार्ट इज NO, स्टॉप इज NC. और दोनों ही हो सकता है, टेम्परेरी हो या परमानेंट हो, इट ऑल डिपेंड्स. जब इस टाइप का हम लैचिंग सर्किट में इसका यूज करते हैं तो इसको हम मोमेंट्री रखते हैं. जब यहाँ ये लैचिंग सर्किट है, जब लैचिंग सर्किट के अलावा मैं यूज करती हूँ NO और NC को, तो मैं कोशिश करती हूँ कि परमानेंट भी हो सकता है, राइट. लेकिन लैचिंग सर्किट में इनवेरिएबली स्टार्ट NO एंड स्टॉप NC आर यूज्ड एज मोमेंट्री स्विचेस. ठीक है, चलिए देखते हैं क्या है मोमेंट्री. मतलब एक बार प्रेस करके मैं छोड़ दूंगी, कुछ नहीं होगा, मेरा सर्किट फिर भी चलेगा. ओके, राइट. सो एक स्टार्ट और एक स्टॉप को मैंने सीक्वेंस जोड़ दिया, तो मुझे इसको प्रेस करते साथ यहाँ से करंट पास हो गई, ये ऑन हो गया,
ठीक, जैसे ये ऑन होगा, अब मैंने क्या किया, स्टार्ट तो स्विच ऊपर चला गया, लेकिन इसको मैंने यूज कर दिया एज कॉन्टेक्ट, तो ये जो आउटपुट था उसको मैंने कॉन्टेक्ट बना दिया और यहां से इसको जोड़ दिया, ये तो ऑलरेडी क्लोज्ड है, तो अब ये पावर यहाँ की जगह यहाँ से जाने लगी और इसलिए ये जो है आउटपुट वो ऑफ होगा ही नहीं, एंड दैट इज कॉल्ड सेल्फ लैचिंग, आउटपुट इज लैचिंग इटसेल्फ, स्टॉप एनसी है, सो दिस इज कॉल्ड लैच सर्किट। ये समझ में आ गया, लैच सर्किट समझ में आ गया? मैं सॉफ्टवेयर पे जाऊं समझाने के लिए? यस मैम। चलिए अब सॉफ्टवेयर पे चलते हैं, थोड़ा सा जाना पड़ता है मुझे, स्टॉप शेयर करके दूसरा शेयरिंग लेनी पड़ती है, सॉफ्टवेयर सर्किट। ओके चलिए, हियर एक नया खोलते हैं हम लोग, राइट okay. अब आप लोग को प्रैक्टिस हो गई ना जल्दी जल्दी खोलने की, न्यू खोला, इसमें मैंने एक आई जोड़ा, आई वन, अब यहाँ पर मुझे कुछ और भी चीज बतानी है, मैं उसको भी बताती हूँ, दूसरा मैंने आई टू ले लिया और यहाँ पर मुझे मैंने क्या लिया हुआ था, क्यू कॉन्टेक्ट, अब इसमें मैं सेट नहीं करूंगी क्योंकि मैं लैच कर रही हूँ क्यू वन, और यहाँ से एक उठा के यहाँ जोड़ दिया और उसको कर दिया क्यू वन, ठीक है, डन हो गया मेरा। चलिए अब इसको डन करते हैं, अब ये लैच सर्किट रेडी हो गया, अब इसमें मैं कुछ चेक करना है कि मेरा आई वन आई टू क्या है, तो आई गो अगेन हियर, सो आई वन मुझे क्या चाहिए है, एनो मोमेंट्री, विच वन इज एनो मोमेंट्री, दिस वन, और आई टू मुझे क्या चाहिए, एनसी मोमेंट्री, एनसी मोमेंट्री कौन सा है, ये वाला है, ये ले लिया, तो आई वन इज एनो मोमेंट्री, एनसी इज सॉरी आई टू इज एनसी मोमेंट्री, ठीक है, ये हो गया। अब इसको लिखने के दो तरीके हैं, आई वन एनओ है, आई टू एन सी है, तो अब मैंने जब इसको ऑन किया तो यहां से जब तक करंट नहीं जाएगी, आई टू तो एन सी है तब तक आगे नहीं बढ़ेगी, तो मैंने आई वन को जो कि मोमेंट्री था, बस इसको देखिए यहाँ पर आप चेक करिए, ये स्विच आपका लाइटेड नहीं है क्योंकि एनओ है, और ये स्विच आपका येलोइश दिख रहा है ना लाइट, ये लाइटेड है मतलब ये ऑलरेडी पावर इसमें है। अब मैं आई वन ऑन करती हूँ, जैसे ही मैं आई वन ऑन करूंगी, क्यू की विंडो मेरी कहाँ गई, जैसे मैं आई वन ऑन करूंगी क्यू अपने आप को लैच कर लेगा। अब देखिए आई वन ऑफ हो गया, तो करंट कहां से जा रही है, इधर से जा रही है, यहां से, पहले कहां से जा रही थी, और अब ये बंद नहीं होगा, मुझे पावर ऑफ करनी पड़ेगी क्योंकि अब ये लैच हो गया परमानेंट, ठीक है, इसलिए मैंने पावर ऑफ की। देखिए आई वन को जैसे ही मैंने पुश किया ये चले गए, ठीक है, पावर ऑफ करनी पड़ी मुझे। अब मेरे पास एक और चांस है, क्या है, मैंने स्टॉप स्विच क्यों यूज किया है, एनीबडी, व्हाई आई हैव यूज्ड स्टॉप स्विच एनसी, एनीबडी, टू ब्रेक द करंट, यस, तो इसका मतलब यह हुआ कि मुझे इमरजेंसी में ब्रेक करना है, तो मैं क्यों हर बार स्टॉप करूंगी, अब मैं क्या करूंगी, सीधे आई टू को मोमेंटरीली प्रेस कर दूंगी, देखिए व्हेन आई टू इज मोमेंटरी प्रेस करंट खत्म, ठीक है, मोमेंटरी है दोनों, तो अब मैं आई टू को प्रेस करती हूँ कुछ नहीं होगा क्योंकि आई वन ऑन नहीं है, अब मैं आई वन को फिर चालू करूंगी तो करंट चालू हो गया, तो मेरे पास जो आई टू स्विच का उसका क्या मतलब हुआ, आई वन से मैंने सर्किट स्टार्ट कर दिया, मोटर चल रही है, लेकिन मेरे पास हमेशा एक इमरजेंसी सिचुएशन में आई टू प्रेस करने का वो है बंद करने के लिए। लेट सर्किट समझ में आ गया। अब इसमें एक और ऑप्शन मेरे पास है, वो मैं बता रही हूँ, मैंने पहले क्या किया था, आई वन लिखा और आई टू लिखा, और आई टू क्या है, एनसी सर्किट है, अब मैं वापस जा रही हूँ, लेकिन आई टू को एनसी ना करके मैंने इसको भी एनओ कर दिया, प्लीज सी दैट, एनसी ना करके मैंने एनओ कर दिया, तो ये क्या होगा, ये एनओ हो गया, तो दोनों तो एनओ चाहिए नहीं मुझे क्योंकि स्टॉप, तो फिर मैं क्या करूंगी, इसको मैं इसमें जाऊंगी और यहां से आई ना लेके मैं आई बार इज द सेम थिंग नॉट, है ना, तो मैं आई बार ले लूंगी यहां से, ठीक है, तो इसका भी मतलब वही निकलेगा, आई वन एनओ आई टू एनसी, आई वन एनओ आई टू बार एनओ, लेकिन उसका एनसी का काम करेगा क्योंकि बार हो गया। अब मैं फिर चालू करती हूँ उसको, अब देखिए दोनों लाइटेड नहीं है, लेकिन ये लाइटेड नहीं, लेकिन बार होने के कारण ये करंट पास करेगा, जैसे मैं आई वन चलाऊंगी
I2 को मैंने कुछ नहीं किया, I1 चला के छोड़ दिया है, अब ये करंट चलती रहेगी क्योंकि I2 बार है। I2 ऑन है क्या? नहीं है, इसलिए बार क्या है? ट्रू हो गया। सिंस I2 इज इनएक्टिव तो बार इज ट्रू और इसलिए चल गया। अब इसको सर्किट को मैं ऑफ करने के लिए क्या करूंगी? सिंपली I2 को फिर से एक्टिवेट कर दूंगी, मोमेंटरीली एक्टिवेट करते साथ ये बंद कर देगा। तो ये दोनों ऑप्शन है, लेकिन यदि आपको लगता है कि आपको निगेट यूज करना और आपने बार लिख दिया और वहां से भी आपने निगेट ले लिया है, मतलब एनसी ले लिया है, तो दोनों में गड़बड़ हो जाएगी, एनसी एनसी दोनों कट के एनओ हो जाएगा। तो आपको या तो यहाँ बार सिंबल यूज करना है मतलब नॉट, या वहां पर एनसी लेना है, दोनों में से कोई भी एक चीज लेनी है। बहुत बार ये स्टूडेंट हमारी भी गलतियां करते हैं, तो इसलिए इसको मैं स्पेसिफिकली बता रही हूँ कि दोनों चॉइस अवेलेबल है, यू टेक योर पिक। क्लियर हो गई ये चीज? लेस सर्किट क्लियर हो गया सबको? यस नो बोलना पड़ेगा भाई आपको, हम आगे कैसे बढ़ेंगे? ओके यस, चलिए अब मैं जाती हूँ दूसरे स्क्रीन पे फिर से। कहाँ गई मेरी पॉइंट की स्क्रीन भाई? ये तो ये लेस सर्किट आ गया, लेट्स गो फर्दर। ये मैंने डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है ये कैसे काम कर रहा है, ये डिस्क्रिप्शन आपको अवेलेबल रहेगा, यू कैन गो थ्रू इट लेटर, राइट? कि कहां से कॉन्टेक्ट सील कर रहा है, क्या कर रहा है, जो मैंने एक्सप्लेन किया वही वहां लिखा हुआ है। अब आपने को एक काउंटर का एग्जांपल लेना है, सो आई एम टेकिंग द बैच काउंटर। आइटम्स पासिंग अलोंग अ कन्वेयर टू बी डिटेक्टेड बाय अ फोटो सेल एंड काउंटेड व्हेन अ बैच इज कंप्लीट। एक कन्वेयर चल रहा है, वो कन्वेयर कैसे चल रहा है अभी फिलहाल सुना जाए, कन्वेयर चल रहा है उसमें एक सेंसर लगा है बाजू में कन्वेयर के, जैसे वो पार्ट कन्वेयर के सामने से आते हैं उससे उसकी काउंटिंग होती जाती है, और काउंटिंग होने के बाद जैसी वो संख्या एक बैच के साइज में पहुंचती है तो उसको कार्टन में डालने के लिए हम कन्वेयर को स्टॉप करके वो कार्टन को बंद करके भेजते हैं और दूसरा कार्टन रख के फिर वो ऑपरेटर उसको फिर से चालू तो रिमूव करता है वो बैच को, एंड व्हेन ही डज दिस अ रीस्टार्ट बटन ही प्रेसेस सो दैट द सिस्टम अगेन विल बी रनिंग, राइट? तो इस ये जो इसके पहले हमने सीखा वो उसमें अपनी अप्लाई नहीं करेंगे, इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल को केवल हम काउंटर सीखने के लिए यूज करेंगे। सो हाउ द काउंटर विल बी यूटिलाइज फॉर दिस पर्पस, लेट्स सी। ये तो थोड़ा सा बड़ा हो गया प्रोग्राम, अभी हम सीधे प्रोग्राम पे चलते हैं, यहाँ एक्सप्लेन ना करके हम प्रोग्राम पे चलते हैं, ठीक है? ये आपको अवेलेबल कराया जाएगा तो ये आप लोग बाद में इसको, कहाँ गया सॉफ्टवेयर ये, ओके लेट मी। अब मैंने जैसे बताया आपको ओपन, ये इसको तो मुझे स्टोर करना नहीं, अब मैं यहाँ जाऊंगी सर्किट डायग्राम में, फ्रॉम हियर पहले मैं न्यू खोल रही थी, अब मैं ओपन, क्योंकि मैंने ऑलरेडी स्टोर करके रखा है तो मैं ओपन करूंगी। सो ओपन, यहाँ पर मेरा ये है FDP, डिफरेंट बहुत सारे मेरे वो हैं डायरेक्टरीज हैं, उसमें मैं FDP 2020 प्रैक्टिस में जाऊंगी। क्या हुआ, और स्टोर हो गया? हम जाते हैं या तो फिर से पूरा कर बनाएंगे, इसमें देख लूं मैं। नो वन मिनट आई चेक दैट बैच काउंटिंग। Batch counting. Okay, it is directly written there. यहाँ मैं अंदर नहीं जा पाया। So this is batch counting जो मैंने भी create किया है। So I'll double click it. अच्छा, ठीक है, ठीक है। So it is saying कि बहुत सारे इसमें already open है, तो इसको कुछ close करिए। तो मैं close करती हूँ इसको। मॉडिफिकेशन इन फ्लैश टाइमर, नो। अब कौन सा आया है, ये भी नहीं चाहिए मुझे, क्लोज ये भी नहीं चाहिए, यस
close. ये कौन सा है? इज आवर टाइमर. ओके चलिए अब इसमें समझते हैं हम. लेट्स सी फर्स्ट लाइन इज व्हाट इज फर्स्ट लाइन सेइंग इन द बैच काउंटिंग दैट दिस इज स्टार्टिंग ऑफ द आई मीन वी आर स्टार्टिंग द होल इंडस्ट्रियल सिचुएशन राइट. काउंटिंग जो कन्वेयर में हो रही है तो आई वन इसमें आप बाजू में कहीं लिखते जाइए आई वन एस एन ओ मूवमेंट भी. अभी मैंने आपको लैचिंग बताई ना ये क्या सर्किट पहचान रहे हैं आप लोग ये सर्किट. दिस इज द लेस सर्किट व्हिच वी या दिस इज द लेस सर्किट व्हिच वी जस्ट अंडरस्टूड राइट. सो आई वन इज एन ओ मूवमेंट्री आई टू इज एन ओ लेकिन उसको मूवमेंट्री एन ओ लिया है लेकिन बार लगा दिया है. मैंने एन सी नहीं लिया है ध्यान रखें बार लगाया मतलब एन सी नहीं है ये एन ओ है मोमेंट्री है लेकिन बार लगा के यूज कर रही हूँ क्योंकि मुझे निगेटिव यूज करना है. और इससे मैंने एक चलाया क्या कन्वेयर बेल्ट. कन्वेयर बेल्ट के साथ को उसके खुद ही के साथ मैंने लैच कर दिया. सो नाउ आई एम यूजिंग लेस सर्किट. और मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रियल सिचुएशन में आपका जो प्रोग्राम है वो स्टार्ट होता है टू वन रंग से जो कि कहलाता है लेस सर्किट. ठीक है तो इसको तो एक्सप्लेन करना नहीं. अब आगे बढ़ते हैं लाइन थ्री में आते हैं. लाइन थ्री में मैंने आई थ्री यूज किया है. आई थ्री क्या है हमें बोला गया है कि एक फोटो सेल लगा है विच इज बेसिकली जितने बार वो फोटो सेल के सामने से पार्ट गुजरता है द फोटो सेल गिव्स हाई सिग्नल और इसलिए वो काउंटिंग ले लेता है. इसका मतलब है इस फोटो सेल के हाई होने से मुझे काउंटर ऐड करना है तो मैंने एक आई थ्री यूज किया सिंपल आई थ्री एनओ टाइप का क्योंकि ये एनओ से जीरो से वन होगा तो काउंटिंग बढ़ जाएगी और यहाँ पर मैंने एक काउंटर यूज किया. तो आई थ्री इज अ सिंपल एनओ टाइप कॉन्टैक्ट जो कि ऑन हो जाएगा हाई हो जाएगा तो काउंटिंग बढ़ेगी और लो रहेगा तो काउंटिंग नहीं बढ़ेगी. अब यहाँ पर मेरा इस Q1 का उद्देश्य क्या है मैं अभी इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगी लेटर ऑन आई विल कम टू दैट है ना. अभी आई थ्री से मैं CC1 लगाऊंगी तो भी एक प्रोग्राम चलेगा. ओके तो इसको नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा लगाएंगे तो बेस्ट चलेगा. अब मैं CC1 पे आती हूँ कि इसमें क्या किया गया है. दिस इज CC1 सर्किट. जब मैं कॉइल फंक्शन CC यूज कर रही हूँ तो मेरे पास क्या क्या चॉइस है. CC इज अ ट्रिगरिंग ऑफ काउंटर मतलब काउंटर को मुझे ओपन करना है. DC इज डाउन काउंटर. यदि मुझे नीचे 15, 14, 10, 5 ऐसा लाना है तो मैं डाउन काउंटर यूज करूंगी और यदि मुझे अप काउंटिंग तो यदि आप CC पिक करते हो तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 जाएगा और DC पिक करते हो तो 10, 9, 8 ऐसा जाएगा. ठीक है और वॉट इज RC रीसेटिंग द काउंटर. फिर उसके बाद मेरे पास 1 to 8 अवेलेबल है तो मैंने CC1 ले लिया. जैसे मैं CC1 लूंगी मुझसे ये पूछेगा कि बैच का साइज क्या है कितने तक मुझे काउंटिंग करनी है अप तो मैंने लिख दिया 10 तक काउंटिंग करनी है. ठीक है और उसने एक्सेप्ट कर लिया. अब आगे बढ़ते हैं हम. यदि मैं इसमें की काउंटिंग हटा देती हूँ तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा इसको जीरो कर देती हूँ. ठीक है तो कोई भी वैल्यू आप चेंज करोगे तो वो हमसे बोलेगा एक्सेप्ट करो. एक्सेप्ट नहीं करोगे तो यहाँ कुछ नहीं आएगा. तो एक्सेप्ट कर लिया 10 हमारा यहाँ पर वैल्यू C1 की फिक्स हो गई. अब हम चलते हैं कहाँ. ये CC1 की वैल्यू 10 जब भी हो जाएगी तो इसका मतलब है बैच कंप्लीट हो गया. तो बैच कंप्लीट होने पर मुझे कन्वेयर को स्टॉप करना है. तो कन्वेयर अपने आप में यहाँ से चल रहा है देख रहे हैं यहाँ से चल रहा है लेकिन एज आई टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो कि द रीसेट ऑलवेज गेट्स प्रायोरिटी ओवर सेट. तो यहाँ मैं RQ को बिना SQ के यूज कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़े समय के लिए कन्वेयर को बंद करना है. तो यहाँ पर जैसे C1 की वैल्यू 10 होगी ये RQ1 मोटर को कन्वेयर की मोटर को थोड़ी देर के लिए स्टॉप कर देगा. एंड देन पैरेलली आई हैव कनेक्टेड Q2. व्हाट इज Q2. एक लाइट चालू हो जाएगी जो कि बताएगी कि कन्वेयर ऑफ है और मुझे ऑपरेटर को बताएगी कि आओ और ये बैच को बाहर निकालो दूसरा कार्टन को रखो एम्प्टी कार्टन रखो. तो उसके ऑपरेटर को बुलाने के लिए मैंने एक LED जला दी. यहाँ पर आप फ्लैश साउंड का भी यूज कर सकते हो. सो दिस कैन बी एनीथिंग विच इज गिविंग मैसेज टू ऑपरेटर कि बैच कंप्लीट हो गया है आके आपको उसको रिप्लेस करना है. ठीक है दूसरा कन्वेयर भी यूज होता है उस पर्पज के लेकिन अभी हमने सिंपल प्रोग्राम रखा है. तो Q2 इज अ सिंपल लाइट जो कि ये दिखाएगा ऑपरेटर को कि उसे बैच को रिप्लेस करना है. फिर उसके बाद हमने I1 को रीयूज किया यहाँ पर क्योंकि हमने कहा ना कि जैसे ही बैच रिप्लेस होगा दूसरा नया कार्टन रखेगा एम्प्टी तो वो एक प्रेस करेगा स्विच को. तो यहाँ पर मैं I1 की जगह I4 भी लगाती हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो यहाँ पर मैं आप लोग के लिए I4 कर देती हूँ. ठीक है मैंने अभी I4 यूज नहीं किया तो मैंने यहाँ I4 ले लिया. तो ये भी काम करेगा. ठीक है I4
और इसको अभी हमको देखना ही नहीं है, इस Q1 और Q1 प्राइम को, ये मेरे सेफ्टी के काम के हैं, ये मैं बाद में दिखाऊंगी, ठीक है। अब मैं RC1 पे आ गई, अब I4 क्यों दबाएगा ऑपरेटर व्हेन ही हैज ऑलरेडी पैक्ड द कार्टन रिप्लेस्ड बाय एम्प्टी कार्टन, ही विल प्रेस I4, एज अ रिजल्ट द काउंटिंग विल बिकम जीरो। C1 की वैल्यू यहाँ कितनी हो गई थी 10, RC1 करते साथ इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 0, जैसे इसकी वैल्यू 0 होगी ये अप्लीकेबल नहीं रहेगा, ये लाइन नहीं अप्लीकेबल रहेगी, यहाँ से पावर पास नहीं होगी, तो यहाँ से पावर नहीं पास होगी तो RQ अप्लीकेबल नहीं है, इसलिए Q अपने आप लेस्ट चल जाएगा, ठीक है। अब Q अपने आप चलाने के लिए जरूरी है कि मुझे I1 प्रेस, क्योंकि Q एक बार ऑफ हो जाएगा तो अपने आप ऑन होगा नहीं, तो मुझे उसके लिए I1 प्रेस करना पड़ेगा, तो वो I1 मुझे प्रेस बार बार ना करना पड़े, तो मैंने क्या किया कि I4 की जगह ही I1 कर दिया। Got this? तो मुझे नए कॉन्टेक्ट जरूरत नहीं है, I1 को प्रेस किया तो अपने आप Q चालू हो गया। That is how we make the program line simpler and efficient. ठीक है, यदि मैं I4 यूज करती तो मुझे यहाँ कुछ लाइन ऐड करनी पड़ती क्यू को स्टार्ट करने, विच इज अननेसेसरी, या मुझे यहाँ Q1 ऐड करना पड़ता, तो वो मुझे ना करके मैंने I1 को यूज कर लिया, तो एक मेरा कॉन्टेक्ट बच गया और मेरी प्रोग्रामिंग भी एफिशियंट दिख रही है। अब मैं इसको पहले चलाऊंगी फिर इस Q1 पे एक्सप्लेन करने आऊंगी, सो लेट अस नाउ रन इट। अब इसमें आपको क्या क्या देखना है, CC1 काउंटिंग देखनी है, ये काउंटर ले आई मैं यहाँ पर, है ना, क्यू तो आपको दिख ही जाएगा अलग से, क्यू के विंडो है मेरे पास उससे दिख जाएगा, Q1 भी यहाँ दिख जाएगा, Q2 भी दिख जाएगा। अब ये इसको आई विंडो यहाँ लाती हूँ, अब I1 ऑन करते साथ ये पूरा चालू हो जाता है, लेट्स स्विच ऑन द I1, ये पूरा चालू हो गया, सिंस Q1 चालू हो गया तो अब यहाँ पर कुछ होगी एक्टिविटी, चेक करिए और मुझे बताइए, यहाँ C1 आगे बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है, कोई एक्टिविटी यहाँ पर हो रही है नहीं हो रही, सब बंद पड़ा है, जबकि ये चल रही है इस समय कन्वेयर चल रहा है, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि इस पूरी एपिसोड का काम ये है कि कन्वेयर को चलाओ, ये दो लाइन का काम है कन्वेयर चलाओ, एंड एज सून एज कन्वेयर के ऊपर एक पार्ट आएगा जो कि फोटो सेल के सामने से गुजरेगा तब ये काउंटिंग करेगा, फोटो सेल के सामने गुजरना मतलब इसके सामने गुजरना, तो मुझे I3 को हाई करना पड़ेगा, जब मैं I3 को हाई करूंगी तभी ये सर्किट ऑपरेट होगा, लेट्स डू I3 हाई। अब क्या हुआ, गलती से हमारा क्या हो गया है कि I3 हमारा वहां पर मोमेंट्री है, मैं मोमेंट्री नहीं चाहती हूँ, राइट, तो मैं यहाँ पर आऊंगी और इसको परमानेंट करके जाऊंगी, ठीक है। देखिए ये I3 जो है ना ये मोमेंट्री है, तो मुझे इसको परमानेंट लेना है, और नहीं भी लिया तो भी हम बार बार प्रेस करते रहेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मोमेंट्री रहने देते हैं हमें, तो क्या काउंटिंग से मतलब है, ठीक है, चलिए चलाते। अब पहले तो I1 चलाया मैंने, ये चल गया, Q1 ऑन है, अब मैं चलाऊंगी I3, अब इसको दबाते हैं पहले, तो इसमें देखिए काउंटिंग जीरो है, एक्चुअल वैल्यू सेट पॉइंट 10 तक गिनना है, एक्चुअल वैल्यू जीरो है, लेट्स सी द चेंज हियर, मन हो गया, और अब यहाँ देखा आपने चेंज, अब मैं I3 प्रेस करूंगी, अब यहाँ चेंज देखिए, ये थोड़ी देर के क्योंकि मूवमेंट्री लिया ना मैंने, क्योंकि कन्वेयर तो चल रहा है, तो I3 फोटो सेल के सामने से मेरा जब पार्ट पास होगा तो थोड़ी देर के लिए वो हाई करेगा सिग्नल और सेंसर को फिर ऑफ कर देगा, तो यहाँ मोमेंट्री ही होना चाहिए, यहाँ पर परमानेंट नहीं होना चाहिए, तो मैंने अब यहाँ पर फिर से देखिए, जब मैं I3 को थोड़ी देर प्रेस करूंगी मोमेंट्री, तो ये इसको चला देगा C1 को और इसको रेस कर देगा, ऐसे मैंने 2-3 बार और रेस कर दिए, तो यह फोटो सेल इन पार्ट्स तो देख रहा है, कितने पार्ट्स करने हैं मुझे 10, लेट्स टेक इट टू 10, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा जब वैल्यू 10 होगी यहाँ क्या होगा, द मोमेंट C1 बिकम्स 10 ये फुलफिल हो जाएगा और पावर पास हो जाएगी, तो प्लीज चेक हियर, यहाँ देखिए यहाँ 10 हो ही जाएगा, यहाँ देखिए, ठीक है, तो C1 10 होते साथ मोटर बंद हो गई, सी Q1 ऑफ हो गया, मोटर बंद होके Q2 लाइट चालू हो गई, Q1 बंद हो गई, Q2 चालू हो गया, लेकिन ये यहाँ कुछ नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी मैंने I1 नहीं प्रेस किया है, I1 प्रेस करने के बाद ये सब चीजें होंगी, लेट्स प्रेस I1 अगेन नाउ। अब I1 प्रेस करने से क्या होगा, I1 प्रेस करने से ये ऑलरेडी निगेट है, तो ये इसको ऑफ, अभी ये कितनी वैल्यू है, एक्चुअल वैल्यू 10 है, 10 है, इसलिए ये चालू है। अब जैसे ही मैं I1 प्रेस करूंगी RC1 हो जाएगा, इसकी वैल्यू फिर से 0 हो जाएगी C1 की, यहां 0 होते साथ ये फिर से ऑफ हो जाएगा, ये ऑफ होगा, I1 ऑन है इसलिए ये भी ऑन हो जाएगा, लेट्स सी हियर,
आई वन प्रेस कर रही हूँ मैं, तो मेरा प्रोग्राम फिर से रीस्टार्ट अपने आप हो गया, मुझे कुछ नहीं. एंड दिस इज हाउ व्हाई इट इज कॉल्ड ऑटोमेटिक, है ना. तो मेरे को इसमें कुछ भी नहीं करना है, ये ऑटोमेटिकली कन्वेयर चलता रहेगा, कन्वेयर से पास होते रहेंगे, गिनते जाएंगे जब तक कि 10 काउंट ना हो जाए. वो ऑपरेटर को बुलाएगा साउंड करके, क्यू टू साउंड करके बुलाएगा, ऑपरेटर एम्प्टी कार्टन रिप्लेस करेगा, फिर ये अपने आप चलता रहेगा. एंड सो ऑन, दिस विल हैपन ऑन एंड ऑन एंड ऑन. ठीक है, सो दिस इज हाउ इट विल फंक्शन. अब यहाँ देखिए काउंटिंग हुई, कहाँ तक गई काउंटिंग, फोर तक. नाउ आफ्टर दिस काउंटिंग ऑफ फोर व्हाट हैपेंस कि समबडी हैज नोटिस्ड कि कुछ प्रॉब्लम हो गया है, या कहीं पर कन्वेयर स्टक अप हो गया है, कुछ हो गया है, तो इसका मतलब है मुझे आके इमरजेंसी स्विच दबाना है, तो मैं इमरजेंसी स्विच दबाती हूँ. राइट, ये आई टू को मैंने प्रेस कर दिया. जब आई टू को मैंने प्रेस किया तो क्या हुआ, उसने सबको खत्म कर दिया. राइट, मतलब सबको खत्म इसलिए किया है क्योंकि मैंने यहाँ पर क्यू वन क्यू टू बिठाए हुए हैं. यदि मैं इसको हटा देती हूँ यहाँ से, अब देखिए ठीक है, अब इसको हटाने से क्या हुआ देखिए, पहले मैंने आई वन प्रेस किया, आई वन प्रेस किया ये चल गया, उसके बाद मैंने आई थ्री प्रेस किया चार पांच बार, ये काउंटिंग होने लगी. ठीक है, बीच में मुझे समझ में आया देर इज सम प्रॉब्लम इन द इन सिस्टम, तो मैंने जाके आई टू को प्रेस कर दिया, सिस्टम बंद हो गया, ये बंद हो गया ना. अब कन्वेयर इज नॉट रनिंग, लेकिन यदि कोई पार्ट उसके सामने रखेगा तो काउंटिंग अभी भी चल रही है. क्या ऐसा होना चाहिए, यदि कन्वेयर ही नहीं रन कर रहा तो पार्ट कैसे जाएगा उसके सामने. राइट, इट मींस अर्ली दिस प्रोग्राम इज फॉल्टी, क्योंकि इसमें अभी भी आगे चल रहा है, कन्वेयर को स्टॉप कर रहा है, जबकि कन्वेयर को मैं पहले स्टॉप कर चुकी हूँ. क्यू टू भी चला रहा है जबकि बैच साइज अभी कंप्लीट हुई नहीं है. क्यों, क्योंकि उसके सामने कोई पार्ट गया ही नहीं होगा, हाथ से तो कोई उठा के पार्ट रखेगा नहीं, इसलिए ये प्रोग्राम फॉल्टी कहलाएगा. क्यों फॉल्टी कहला रहा है, क्योंकि मेरी जो लॉजिक है वो पूरी नहीं हुई है. पूरी कैसे होगी, यदि मैं कह रही हूँ कि आई थ्री जब फोटोसेल के सामने कोई पार्ट आएगा, जब फोटोसेल के सामने कोई पार्ट आएगा तो कंडीशन क्या होनी चाहिए कि उस समय कन्वेयर चलता होना चाहिए, कन्वेयर स्टॉप कंडीशन नहीं होना चाहिए. इसलिए मैंने यहाँ पर एक और लॉजिक लगाया था क्यू का, कि क्यू वन जब ऑन हो तभी वो गिनेगा, नहीं तो वो गिनने का कोई मतलब ही नहीं है. तो फोटोसेल के सामने जब काउंटिंग होगी तभी जब कन्वेयर चल रहा है, अदरवाइज फोटोसेल के सामने क्या है, एक पार्ट रखा हुआ और कन्वेयर बंद हो गया है, तो वो तो कंटिन्यूस आई थ्री की वैल्यू बढ़ाता चला जाएगा, उसका कोई मीनिंग नहीं निकलेगा. ठीक है, जबकि पार्ट बार बार नहीं आ रहे हैं, इसलिए ये सही है. तो ये पॉइंट समझ में आ गया. अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि आई वन जो मैं प्रेस कर रही हूँ, तो मैं ये आई वन को प्रेस कर, ये इंश्योर कर रही हूँ कि जिस समय मैं आई वन प्रेस करूँ उस समय ये आर क्यू वन से क्यू वन जा रहा है. अभी आर क्यू है ना, जब आई वन प्रेस करते तो क्यू चलने लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक एडिशनल सेफ्टी कंडीशन दी है कि इसको तभी चलाओ जबकि कन्वेयर बंद है. तो कन्वेयर बंद रहेगा तो ये ऑलरेडी एनसी रहेगा. राइट, अब इसको यदि मैंने गलती से क्यू प्राइम ना करके ये वाला ले लिया गलती से, अब देखो क्या होगा. प्रोग्राम रन कर रही हूँ, चेक करिएगा क्या होगा. ठीक है, आई वन चालू किया, ये चालू हो गया. राइट, आई वन चालू है, क्यू वन चालू है, आर सी वन हो गया. ठीक है ना, ये चालू हो गई. अब मैं क्या कर रही हूं, व्हाट इज आर सी वन मींस, रिसेटिंग द टाइमर, रिसेटिंग द काउंटर. रिसेटिंग, रिसेटिंग काउंटर मतलब सी वन को जीरो करना. सी वन को जीरो करना मतलब कुछ होगा ही नहीं, है ना. अब देखते हैं, चलिए अब हमने आई थ्री की वैल्यू इसको यहाँ ले आए और इसको देखते हैं. देखिए एक बढ़ गया, संख्या बढ़ गई. अब जैसे ही मैं इसको 10 पे ले जाऊंगी, 10 पे ले जाते हैं इसको, 10 पे देखिए ये वाली वैल्यू पे देखिएगा, क्यू टू चालू हो गया, आउट हो गया. राइट, अब मैं इसको आई वन प्रेस करती हूँ, हुआ कुछ नहीं, हुआ ना, गलत हो गया ना. क्यों गलत हुआ, बिकॉज मैंने I1 के साथ Q1 की कंडीशन रखी है और Q1 अभी चालू है ही नहीं, क्योंकि अभी क्या चल रहा है, रेड लाइन किसकी है, RQ1 की है. तो
तो यदि रीसेट है प्रायोरिटी तो क्यू वन तो चलेगा ही नहीं, मतलब पावर मैं आई वन कितने बार रिप्रेस करूं, पावर यहां तक आ रही है, इसके बाद जाएगी नहीं। तो आई वन यदि मैं प्रेस कर करूं पावर यहां तक आएगी, आर सी वन में जाएगी नहीं, जब सी वन नहीं होगा प्रेस रीसेट नहीं होगा तो ये मोटर बंद रहेगी, और इसलिए क्यू वन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर क्या होना चाहिए, क्यू वन बार, क्योंकि इस समय रीसेट है मोटर, है ना, तो मुझे ये लेना चाहिए। तो अपने आप आपका ये डिबगिंग सिमुलेशन दे देता है कि प्रोग्राम सही है कि नहीं है। अभी मैंने सी सी वन किया नंबर ऑफ टाइम्स, देखिए बढ़ गई संख्या, ठीक है, इसको मैं 10 पे ले जा रही हूँ, 10 ले गई, 10 पे ले जाने के बाद ये हो गया, फिर मेरा ये बैच मैंने रिमूव कर दिया, तो रिमूव करने के बाद फिर से आई वन प्रेस कर दिया, तो अब ये फिर से काउंटिंग शुरू होने के लिए 0 हो गया, काउंटिंग शुरू होने के लिए सफिशियंट हो गया। सो दिस इज हाउ ये, ऑफ कोर्स आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग कि आप एक बार में बना लेंगे, पर ये जो बनाए हुए प्रोग्राम आपके सामने है उसको समझ के कि ऐसा क्यों किया गया, एंड देन इफ यू विल ट्राई यू विल बी नेचुरली गेटिंग सक्सेस। तो ये पॉइंट समझ में आ गया आपको। इसके बाद मेरे को एक थोड़ा सा इंडस्ट्रियल का एग्जांपल लेना है। तो मैम एक क्वेश्चन था। यस बोलिए। जब एक बैच कंप्लीट हो गया उसके बाद हमें जो सेकंड बैच स्टार्ट करना है काउंटिंग, हाँ, उसके बीच में हमने कोई टाइमर नहीं यूज किया है? नहीं, टाइमर यूज करेंगे नहीं, क्योंकि एक वो ऑपरेटर का फंक्शन है ना, कि ऑपरेटर आएगा, एक बंडल को पैक करके अंदर रखेगा और एक एम्प्टी बंडल को रिप्लेस, कार्टन को रिप्लेस करेगा। जैसे वो उस चीज को करता है वो वहां पर एक स्विच है वो दबा देगा, दैट्स ऑल। ओके, मैन्युअली ऑपरेट। हाँ, मैन्युअली। नहीं, मैंने जैसे बताया ना आपको कि ये मैन्युअल नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि एक परपेंडिकुलर एक और कन्वेयर चलता है, तो जैसे ही अपना काम कंप्लीट होता है, बैच कंप्लीट होता है, एक एक्चुएटर आता है और उसको नीचे गिरा देता है और दूसरा बंडल उसके सामने रख देता है। वो एक आर्म आएगी और वो रख देगी, लेकिन जब मैं आर्म वगैरह लेके आऊंगी तो ये प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसलिए मैंने उसको अभी इतना ही रखा है। एक्चुअल में ऑटोमेटिक सिस्टम में तो पूरी चीज ऑटोमेटिक होती है, केवल इतना ही नहीं ऑटोमेटिक होता है, है ना। अभी हमने केवल ऑपरेटर पे रखा है, ऑपरेटर की जगह फिर वो कन्वेयर और रोबोटिक आर्म करती है, है ना। बट देन द प्रोग्राम विल बिकम 30-40 लाइंस, फॉर प्रेजेंटली वी विल बी लर्निंग दिस स्मॉल स्मॉल थिंग्स। डन, ये समझ में आ गया थोड़ा बहुत? यस यस। ओके, चलिए गुड। अब हम इसको बंद करते हैं और फिर से उसमें जाते हैं अपने स्लाइड शो में, और वहां पर मैं आपको इसमें क्या दिखा रहा था, ये ना, ये एक प्रोग्राम है प्रोसेस मिक्सर का, ठीक है। दिस इज काइंड ऑफ इंडस्ट्रियल सिस्टम, राइट। प्रोसेस की मिक्सिंग हो रही है और कंटिन्यूअसली चल रही है और ऑटोमेटिकली अगेन एंड अगेन, राइट। अब प्रोसेस मिक्सर में क्या हो रहा है, दिस देयर इज अ पाइप हियर व्हिच इज ब्रिंगिंग द लिक्विड, दिस लिक्विड विल बी कमिंग इनसाइड ओनली थ्रू दिस सॉलिड। मैम नॉट विजिबल, कुछ दिख नहीं रहा है। नो, ओके ओके ओके, न्यू शेयर, अब दिख रहा है? यस, मैंने शेयर किया नहीं था, सॉरी। ओके, वन मिनट। हां, राइट। सो दिस इज अ प्रोसेस मिक्सर वेयर द प्रोसेस इज हियर फ्रॉम अ पाइपलाइन, वन लिक्विड इज कमिंग, दैट लिक्विड व्हेन विल बी फिलिंग दिस टैंक, वंस द टैंक इज फिल्ड दिस मोटर विल बी ऑन, सो दैट दिस लिक्विड विल बी एजिटेटेड, कुछ पाउडर ऑर्डर मिलाएंगे जो अभी हम नहीं ले रहे हैं, और उसको एजिटेट करेंगे, सो दैट मिक्सिंग विल टेक प्लेस, वंस द मिक्सिंग इज कम्प्लीट इस वाले पाइपलाइन से वो सप्लाई हो जाएगा। दिस इज एन ऑटोमेटिक प्रोसेस, और एक फिक्स क्वांटिटी ही इसमें एक बार में आती है, बंद हो जाता है। अब हमारे पास ऑटोमेटेड करने के लिए हमने क्या किया है, वी हैव यूज वन सोलेनाइड वॉल, तो ये सोलेनाइड क्या करता है, इस वॉल को घुमा देता है, स्विचिंग कर देता है। सो दिस सोलेनाइड इज यूज फॉर दिस वॉल, दिस सोलेनाइड इज यूज फॉर दिस वॉल जो एम्प्टी करेगा, सो दिस इज कॉल्ड फिलिंग सोलेनाइड, दिस इज कॉल्ड एम्प्टिंग सोलेनाइड। फिर एम्प्टी जब हो जाता है टैंक, तो यहाँ एक सेंसर लगा है जो बता रहा है कि टैंक एम्प्टी है, और जब कंप्लीट फिल हो जाता है जिस जो हमने प्लान किया हुआ है, तो यहाँ एक लेवल सेंसर लगा जो बताता है कि फुल हो गया टैंक, ठीक है। एक मोटर है जो कि यूज हो रही है एजिटेशन के लिए, इसका कोई मतलब नहीं क्योंकि ये मोटर से ही शाफ्ट से कनेक्टेड है। एंड एज यूजुअल एज आई एक्सप्लेन, देयर आर दिस इज कंट्रोल स्टेशन, जहां पर एक ग्रीन लाइट होगी एक रेड लाइट होगी। ग्रीन लाइट का मतलब है सीक्वेंस इज रनिंग फाइन,
रेड लाइट का मतलब है देयर इज अ प्रॉब्लम, गो एंड चेक, राइट? सो दिस इज अ सिंपल सिचुएशन, बहुत ज्यादा इनपुट आउटपुट नहीं है, तो और इसमें टाइमर भी हमने ऑन डिले यूज किया, इसलिए हमने इसको एग्जांपल लिया. अब हम इसको दिखा रहे हैं आपको कि प्रोसेस कैसे हो रही है, फिर हम लोग प्रोग्राम में जाएंगे. तो व्हाट इज आईओ लिस्टिंग, लेट्स सी इसमें आईओ क्या है. अब इनपुट्स कौन से हैं इसमें, पहला इनपुट है लाइट ग्रीन स्विच, दूसरा है रेड ग्रीन स्विच, सॉरी रेड लाइट स्विच, तीसरा है एम्प्टी टैंक सेंसर, चौथा है फुल टैंक सेंसर, एंड देयर इज नो अदर इनपुट, राइट? तो अब हम इनपुट की लिस्टिंग करते हैं. स्टार्ट पीबी एनओ टाइप, स्टॉप पीबी एनसी टाइप, टू लेवल सेंसर एम्प्टी एंड फुल बोथ आर एनओ टाइप क्योंकि परमानेंट. ये दो जो है ये हमारे मोमेंट्री होंगे, व्हाइल दीज आर परमानेंट. प्लीज माइंड दैट, क्योंकि लेवल, जब एक लेवल पानी का भर जाएगा यहाँ पर तो ये कंटिन्यूस ऑन रहेगा, ये मोमेंट्री ऑफ नहीं होगा. यदि पानी का लेवल यहाँ से यहाँ होगा तो ये ऑन रहेगा कि नहीं. सो दिस विल बी ऑलरेडी हाई एंड देयरफॉर आई हैव टू यूज परमानेंट सेंसर हियर, आई कैन नॉट हैव चॉइस हियर. ओके, सो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द चॉइस एंड शुड. ओके, सो दिस टू आर एम्प्टी एंड फुल सेंसर्स आर ऑफ एनओ नेचर, और जब भी ये फुल हो जाएंगे और हाई हो जाएंगे तो ये परमानेंटली हाई रहेंगे जब तक कि पानी उसके नीचे ना जाके उसको लो करता है. ओके, आउटपुट्स कौन से यूज किए हमने, तो चार तो हमारे इनपुट हो गए, आउटपुट्स कौन से हैं, लेट्स गो बैक. पहला आउटपुट हो गया सोलेनाइड ए, दूसरा आउटपुट हो गया सोलेनाइड बी, तीसरा आउटपुट हो गया मोटर, ठीक है, और चौथा आउटपुट हो सकता है, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये तो फिलिंग अपने आप हो रही है लेकिन मोटर चलाने का टाइम फिक्स है, क्योंकि एक बार ये फिल हो गया तो मैं मोटर चलाऊंगी एक पर्टिकुलर टाइम के लिए फॉर द स्टरिंग, फॉर द एजिटेशन. तो मोटर ऑपरेटिंग टाइम को मैं एक आउटपुट के रूप में टाइमर को यूज करूंगी. सो मेरे कितने आउटपुट हुए, सो आउटपुट इज टू सोलेनाइड्स टू एक्चुएट टू वॉल्स ए एंड बी, वी टेक इट क्यू वन क्यू टू, देर इज एन एजिटेटर मोटर विच इज क्यू थ्री, एंड देन देर आर टू एलईडी लाइट्स ग्रीन एंड रेड क्यू फोर एंड क्यू फाइव. नोटेड डाउन, तो मेरे चार इनपुट्स हैं और चार इनपुट्स हैं और आउटपुट्स कितने हैं, टू सोलेनाइड्स वन एजिटेटर मोटर एंड टू लाइट्स, और इसके अलावा दीज आर ऑल फिजिकल डिवाइसेस, इसके अलावा टाइमर को यूज करेंगे एज आउटपुट एज इनपुट. ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं. सो आईओ लिस्टिंग इज क्लियर टू एवरीबॉडी इसके रिस्पेक्ट में, क्लियर? यस मैडम. गुड, चलिए अब हम इंटरनल कॉन्टेक्ट में आते हैं. टाइमर इज यूज टू टाइम द मोटर रनिंग T1 इज द टाइमर यूज मोटर रनिंग के लिए, और T1 जब हाई हो जाएगा तो उसी का यूज मैं कॉन्टेक्ट के रूप में करूंगी इसको फर्दर सीक्वेंस को चालू करने में एज अ कंट्रोल, लॉजिक कंट्रोल. अब यहाँ देखिए इस समय ये सेंसर ऑन है क्योंकि फिलिंग हो रही है, सोलेनाइड ग्रीन दिख रहा है, ये ऑन है, ये सेंसर ऑन है. तो जब ये ऑन करेंगे तो पानी का लेवल धीरे धीरे लिक्विड का लेवल बढ़ेगा, अपने आप इसके ऊपर जाएगा तो ये ऑन हो जाएगा, और थोड़ा थोड़ा भरेंगे तो ये भी ऑन हो जाएगा. फिर इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, थोड़ी देर बाद ये भी ऑन हो गया तो ये भी सेंसर ऑन है, ये भी सेंसर ऑन है. जैसे ही लिक्विड अपनी लेवल तक भरा, ये सेंसर ऑन हुआ, ये सोलेनाइड वॉल्व को ये क्लोज कर देगा क्योंकि इसके ऊपर तो मुझे लिक्विड भरना नहीं है. तो जैसे ही टैंक अपने लेवल पे भरेगा, दैट मीन्स द कंडीशन इज व्हेनेवर दीज टू सेंसर्स बिकम हाई, पुट ऑफ द सोलेनाइड वॉल्व. सोलेनाइड वॉल्व बंद हो गया, इसके बाद नेक्स्ट क्या है, जैसे ही वॉल्व बंद होता है मुझे मोटर चालू करनी है. तो नेक्स्ट इज ये वॉल्व बंद हो गया, मोटर चालू हो गई. जब मोटर एजिटेट कर रही है तो ये दोनों परमानेंट कॉन्टेक्ट यस है, हाई है. क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनके सामने लिक्विड लेवल है. तो दोनों सोलेनाइड ऑन है, मोटर 20 मिनट के लिए चलती रहेगी, एजिटेट करती रहेगी. ये सोलेनाइड ऑन नहीं है, ये सोलेनाइड ऑन नहीं है, यहाँ का ग्रीन लाइट ऑन रहेगा, रेड लाइट ऑन नहीं है. नेक्स्ट, मोटर का टाइम खत्म होते साथ ये एम्प्टी प्रोसेस शुरू कर देगा. मोटर का टाइम खत्म होते साथ एम्प्टी प्रोसेस शुरू करने के लिए जरूरी है कि ये ऑल ओपन हो. सो द सोलेनाइड इज ऑन, ये सोलेनाइड ऑफ हो गया क्योंकि एम्प्टी करते हुए यहाँ पर लिक्विड लेवल डाउन हो गई. थोड़ी देर बाद सोलेनाइड ऑन रहेगा तो ये भी लेवल यहाँ आ जाएगी नीचे, और ये सोलेनाइड ऑफ. जैसे ये दोनों लो हुए, ये सोलेनाइड क्लोज हो जाएगा क्योंकि दैट इंडिकेट्स टैंक इज एम्प्टी. जैसे ये दोनों लो हुए, सोलेनाइड बंद हो जाएगा. सोलेनाइड बंद होने का मतलब क्या हुआ, हम अपनी पुरानी स्टेज में, ये सोलेनाइड यहाँ से नीचे आया तो अब नेक्स्ट
नेक्स्ट माइक्रो सेकेंड क्या होगा, ये भी ऑफ हो जाएगा, ये भी ऑफ हो जाएगा, मतलब हम अपनी पहली पोजीशन पे पहुंच जाएंगे। मेरी पहली पोजीशन कहाँ गई, ये पहली पोजीशन पहुंच जाएंगे व्हेन दिस सॉलिडाइट इज नॉट ऑन, दिस टू नॉट हाई, दिस इज नॉट ऑन, विच इज कॉल्ड, दिस पोजीशन इज कॉल्ड स्टार्टिंग ऑफ द सीक्वेंस। इसमें किसी को कोई क्वेश्चन है? Anybody is having any question on this? Unmute yourself. Unmute yourself and ask if any question is there. Participants, if you have any questions, I think when